मैं रमेश कुमार। आज हम रिपेयरिंग करेंगे डिवाल्ट ग्राइंडर 801 जो हमारे पास में रिपेयरिंग के लिए आया हुआ है। तो ये देखिए, इसका साउंड बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। अचानक से बहुत ज़्यादा आवाज़ करने लग गया। तो इसको हम रिपेयरिंग करेंगे आज। तो चलिए खोलते हैं इसे। पहले इसके कार्बन निकालेंगे। कार्बन निकालने के बाद में साइड का पूरा स्क्रू निकालेंगे सामने वाले, और बाद में इसको हेड इसका निकालेंगे। बाद में इसका आर्मेचर हम बाहर निकालेंगे। देखते हैं, इसके बेरिंग तो ख़राब नहीं है। ये देखिए दोस्तों, बेरिंग टूटा हुआ है, इसीलिए ये आवाज़ कर रहा था। तो हमें बेरिंग बदलना है। तो पहले से खोल लेते हैं। 10 mm का की लगेगा इसमें सामने। पहले गियर निकाल लें, फिर उल्टा थोड़ा झटका मारेंगे तो ये बेरिंग बाहर आ जाएगा। ये देखिए, बेरिंग पूरा टूट गया है, इसी वजह से ये आवाज़ कर रहा था। तो चलिए, हमने HCH का नया बेरिंग लिया है। HCH अच्छी कंपनी है। ये स्क्रू दोस्तों टाइट अच्छी तरह से करें कभी भी, नहीं तो क्या इसको थोड़ा लूज छोड़ देंगे तो ग्राइंडर क्या होता है कि बाद में फ्री हो जाता है गियर इसका। इसलिए इसको वापस अच्छी तरह से टाइट करें और इसे वापस अभी फिट कर देते हैं। अब हेड लगाने की बारी है। हेड लगाएंगे। चारों स्क्रू हमने फिट कर दिए हैं हेड के। अब इसको हम कार्बन डालेंगे, फिर इसको हम चला के देखते हैं। कार्बन लगाने के बाद में दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। ये लीजिए, ग्राइंडर की आवाज़ बिल्कुल चेंज हो गई है, बिल्कुल अच्छी तरह से चल रहा है। थैंक यू वीडियो को देखने के लिए दोस्तों, धन्यवाद आपका।